A very, very good afternoon to all of you present here. I welcome you all on the platform Adda 247. I'm Amrit Kaur, your educator here. And as discussed, we are here back on the same time, in same place. Let's just begin. So a very, very motivational quote for all of you, as we all do in every session. That is in front of you all. You cannot have a better tomorrow if you are still thinking about yesterday. So guys, pull up your socks. It's high time. Stop thinking and overthinking about your past, about what you did, about the mistakes what happened, and about the mistakes you have deliberately done them. So completely just forget about them and let's just be very enthusiastically and motivatedly look forward for the great, great achievements to be achieved and to be accomplished. All right, thank you so much for having a time to understand the code. And yes, for FCAT, if we talk about, the batch already has been commenced. CDS students already hamara start ho chuka hai 20th July se. So if you guys want to have admission, the code is Y251. There's a great discount, and this amount particularly will be lasting maximum till 8 to 850 maximum by using the code Y251 and your mail ID here. And guys, you must be having a question ki isko kaise dhoondna hai. Just apne Google pe type kijiye Adda 247. Herein you can type FCAT ya phir aap CDS type kar sakte hain ya directly mera naam bhi type kare. Multiple batches will open in front of all of you. My name is Amrit. All right, very, very good afternoon to all of you. You all have all are here almost. I believe everyone has joined the session and few were waiting priorly also. I hope you all are doing well. Sabhi log acche hain, swaste hain, and enjoying while studying, of course. So today's topic is one word substitution, and trust me guys, you will tell me at the end of the session ki ma'am bahut hi badhiya tha ki aaj humne yahi topic kara. I'll tell you why. The reason behind this is ki humne jaise hi idioms kare the, aap sabhi ko yaad hoga humne idioms ek trick ke sath kare the, to aise hi hum karenge OWS. That is, pehle hum karenge government based, phir hum karenge lover based, right? Phir hum karenge phobia based, that is fear based, phobia or fear based. So hope you like my way of teaching here and you understand it all. And after probably 10 ya 15 ke baad hum ek short test lenge, jaise ki hum har bari apna test lete rehte hain in the vocabulary session. Chaliye, let's just begin. The first sentence is in front of all of you now. One who is out to subvert a government. तो अभी स्टूडेंट्स आपको जैसे समझ आ रहा है, हम सिर्फ वही वाले सेंटेंसेस उठाएंगे जिसमें गवर्नमेंट की बात हो रही है, बिकॉज वी डूइंग गवर्नमेंट बेस्ड वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन. ठीक है, क्या आपको सभी को समझ आ रहा है? सो द वंस हु आर नॉट अवेयर ऑफ व्हाट सबवर्ट इज, सबवर्ट इज बेसिकली समथिंग पलट देना, यू नो, डिजोल्व कर देना. इफ आई से जस्ट डिजोल्विंग द गवर्नमेंट, चलो तो अगर हम डिजोल्व की बात करेंगे तो वन हु इज आउट टू सबवर्ट अ गवर्नमेंट इज कॉल्ड एनार्किस्ट, इज कॉल्ड एनार्किस्ट. ऑलराइट, मूविंग फॉरवर्ड, गवर्नमेंट बाय द पीपल. ये तो आप सभी को पता है, गवर्नमेंट बाय द पीपल, गवर्नमेंट फॉर द पीपल एंड गवर्नमेंट ऑफ द पीपल इज कॉल्ड डेमोक्रेसी. सो ऑल ऑफ यू आर देयर, सभी को समझ आ रहा है जो भी हम कर रहे हैं? किसी को कोई डाउट, कोई क्वेश्चन अभी पूछ लो, बाद में मत बोलना कि मैम ये क्या पढ़ाया था समझ नहीं आया, या फिर अभी क्या चल रहा है क्लास में नहीं समझ आ रहा है. अभी ही इसको जान लें जल्दी से. गवर्नमेंट बाय प्रीस्ट, प्रीस्ट प्रीस्ट कौन होते हैं? फादर, पुजारी. ठीक है, दैट्स कॉल्ड थियोक्रेसी. तो अभी हमने तीन वर्ड्स करे हैं, थियोक्रेसी, एनार्किस्ट एंड डेमोक्रेसी. I'm repeating it again and again. Theocracy, anarchist and democracy. Theocracy को आप कैसे learn करेंगे? By father, by pujari. ठीक है, मैं हिंदी इंग्लिश दोनों versions बता रही हूँ आपको. Hope you are understanding. कुछ नहीं समझ आ रहा, stop me here. Nobility. अब मैं आपको इसका एक trick समझाऊंगी, बहुत अच्छा. Nobility का मतलब क्या होता है?
मतलब गुड कॉज, गुडनेस, है ना. दिस मीन्स एरिस्टोक्रेसी. एंड इफ यू रिमेम्बर गाइज, एरिस्टोक्रेट्स के सूट केसेस आते थे बचपन में, क्या अभी भी आते हैं, मतलब नॉट एट आर चाइल्डहुड, अभी भी आते हैं एरिस्टोक्रेट्स के. तो हम अपनी पैकिंग कब करते थे, तब करते थे जब वेन वी यूज टू ट्रैवल, हमने कहीं घूमने जाना है स्टूडेंट्स, याद है. तो जब घूमने जाते थे तो हम बहुत एक्साइटमेंट से, बहुत गुडनेस के साथ तैयारी करते थे. तो हम क्या उठाते थे, एरिस्टोक्रेट्स के सूट केसेस उठाते थे. तो इसको आप ऐसे लर्न करेंगे, नोबिलिटी का मतलब गुडनेस मीन्स एरिस्टोक्रेसी. चलिए, ट्रिक लर्न हुआ, यस और नो, यस और नो. आगे बढ़े, चलिए. गवर्नमेंट बाई दी वेल्दी पीपल. अब जिसके पास बहुत ही पैसा हो तो बंदा क्या करेगा, वो तो सीधा प्लूटो पे ही चला जाएगा, जो कि अब नहीं है, अब एग्जिस्ट नहीं करता. ठीक है, सो दिस इज जस्ट गाइस, दीज आर जस्ट द ट्रिक्स टू मेक वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन मोर इजी एंड इन सच अ वे सो दैट आपको लर्न हो जाए, दिमाग में बैठ जाए. बिकॉज अगर अभी पढ़ा और एग्जाम टाइम पे लर्न नहीं रहा तो कोई फायदा नहीं है. आई होप आई एम क्लियर टू ऑल ऑफ यू. सो द बेस्ट पार्ट इज टू रिटेन देम हियर, राइट हियर, जस्ट पुट देम हियर इन योर माइंड. ठीक है, द गवर्नमेंट बाय द वेल्दी पीपल, जिसके पास पैसा बहुत है वो कहाँ उड़ाएगा बेचारा, कहेगा चलो जी दूसरे प्लैनेट पे ही चल लेते हैं. प्लूटोक्रेसी, सो गवर्नमेंट बाय द वेल्दी पीपल, प्लूटोक्रेसी. लेट्स जस्ट रिवाइज, प्लूटोक्रेसी, डेमोक्रेसी, एरिस्टोक्रेसी, थियोक्रेसी, डेमोक्रेसी हो गया. एंड द फर्स्ट वर्ड वी डिड वॉज, जल्दी बताइए. थैंक यू सो मच फॉर ऑल दी कॉम्प्लीमेंट्स. आप लोग यही कॉम्प्लीमेंट्स बरकरार रखिए, सेशन के बाद भी लिखा कीजिए ये वाले कॉम्प्लीमेंट्स अपने. एंड लाइक कर दो फटाफट से, बिकॉज गाइज आई डू माई बेस्ट एफर्ट्स टू ब्रिंग इन इंग्लिश इन सच अ वे कि आपको ना ही केवल इंग्लिश को लर्न करना पड़े, बट यू ऑल शुड इंजॉय इंग्लिश वाइल लर्निंग. यू ऑल शुड इंजॉय. ठीक है, चलिए चलिए आगे फॉरवर्ड, लेट्स जस्ट मूव फॉरवर्ड. गवर्नमेंट वेयर द पावर इज कॉन्सेंट्रेटेड इन द हैंड्स ऑफ वन पर्सन, जहां पे सारी पावर, सारी की सारी ताकत जो है एक पर्सन के हाथ में होती है. ठीक है, अब जब भी काम आप एक बंदे से करते हैं तो उसको आप ऑटो से ही बोलते हैं, दैट इज कॉल्ड ऑटोक्रेसी. वन वन पर्सन का जहां पे भी नाम आएगा, हम आगे भी अभी और करेंगे वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन, तो हम ऑटो का ही बात करेंगे जब हम वन वन पर्सन की बात कर रहे हैं. ठीक है, चलिए. ऑटोक्रेसी सबको समझ आ रहा है यहां तक, जल्दी बता दीजिए, क्विकली लिख दीजिए यस और नो. मूविंग फॉरवर्ड हियर, गवर्नमेंट रन बाय द सिविल सर्वेंट्स. एरिस्टोक्रेसी कई बच्चे मीनिंग पूछ रहे हैं, आप जस्ट रेड योर कॉमेंट्स. डियर नोबिलिटी, एरिस्टोक्रेसी का मतलब भी होता है नोबिलिटी, गुडनेस. मैंने लिखा था वहां पे, आई होप यू हैव नॉट सीन, हैव रिटन, नोबिलिटी मीन्स एरिस्टोक्रेसी एंड गुडनेस. चलिए, गवर्नमेंट रन बाय द सिविल सर्वेंट्स, ऑफ कोर्स इज कॉल्ड ब्यूरोक्रेसी. ब्यूरोक्रेसी स्पेलिंग भी ध्यान से देख लो, वोकैबुलरी में भी ये बहुत बार क्वेश्चन आता है, मिसस्पेल्ड में भी, तब भी बहुत डाउट और दिक्कत होता है स्टूडेंट्स को. आई होप कीर्ति, इट्स क्लियर टू यू नाउ डियर. चलिए, क्विकली लेट्स जस्ट मूव फॉरवर्ड नाउ. अब एक टेस्ट कर लेते हैं, नेक्स्ट मेरा टॉपिक होगा लवर बेस्ड. सो स्टूडेंट्स, ऐसे ही हम पढ़ाई करते हैं अपने पेड बैचेस में भी. सीडीएस का बैच स्टार्ट हो चुका है, एफ कैट का भी स्टार्ट हो चुका है, स्टिल एडमिशंस आर ऑन. यूज दिस पर्टिकुलर कोड टू गेट मैक्सिमम डिस्काउंट्स, ओनली 8 to 850 का, दैट्स इट, व्हाट एल्स डू यू नीड. चलिए, लेट्स बिगिन. एक शॉर्ट टेस्ट कर लें फिर, जल्दी से शॉर्ट टेस्ट कर लें, यस और नो. चलो, परफेक्ट. लेट जस्ट बिगिन. आई राइट द वर्ड्स देयर, सो यू ऑल हैव टू पुट इन. मैं नंबर्स डाल देती हूँ, वॉट आई डू इज मैं नंबर्स डाल दूंगी. ठीक है, डेमोक्रेसी, थियोक्रेसी, आई एम जस्ट रिसाइटिंग इट साइड बाय साइड. प्रोबेबली किसी को हो सकता है मेरी हैंड राइटिंग समझ ना आए, मे बी इट्स नॉट लेजिबल टू ऑल ऑफ यू, सो आई एम रिसाइटिंग. डेमोक्रेसी, थियोक्रेसी, देन इज ऑटोक्रेसी.
देन इज ब्यूरोक्रेसी, नेक्स्ट इज प्लूटोक्रेसी, डियर 1 2 3 डाल के ऐसे कुछ समझ नहीं आएगा, द वे यू आर राइटिंग कुछ समझ नहीं आएगा। ठीक है, सभी लोग 1 2 3 प्लीज डाल दें। पहले तो फटाफट उसको लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लो, विच इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। जितने स्टूडेंट्स हैं उतने लाइक होने चाहिए, अभी तुरंत मुझे उतने लाइक्स चाहिए जितने स्टूडेंट्स हैं। लाइक शेयर सब्सक्राइब कर रहे हो, यस और नो? क्विकली बताएं जल्दी। सो डेमोक्रेसी इज रिलेटेड टू द गवर्नमेंट ऑफ द पीपल, फॉर द पीपल, बाय द पीपल। थियोक्रेसी की अगर हम बात कर रहे हैं स्टूडेंट्स, दिस मीन्स गवर्नमेंट रन बाय द फादर्स, प्रीस्ट, जहां पे मैंने बात करी थी। ऑटोक्रेसी, सारी पावर जब एक आदमी के हाथ में होती है, एक वन हैंड के हाथ में एक पावर दे दी जाती है। ब्यूरोक्रेसी, अगेन आप बचपन से ही जानते हैं हु ब्यूरोक्रेट्स आर। ओके, नो कीर्ति, बट रिविजन इज क्वाइट इंपॉर्टेंट, उसके बिना तो समझ ही नहीं आएगा, सब ऊपर से इट विल जस्ट वैनिश ऑफ। ब्यूरोक्रेसी जितने भी सिविल सर्वेंट्स होते हैं, IAS, IPS, IFS, IRS। प्लूटोक्रेसी फॉर द गवर्नमेंट रन बाय द वेल्दी पीपल, जिनके पास पैसा बहुत ज्यादा है। ठीक है, चलिए। अरिस्टोक्रेसी, यस वी लेफ्ट, अरिस्टोक्रेसी इज फॉर द नोबिलिटी, दैट इज गुडनेस। ऑल ऑफ यू रेडी फॉर द लवर बेस्ड वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन? अगेन यू ऑल मस्ट बी एक्साइटेड कि मैम ये टॉपिक क्या है, इसमें क्या होगा। सो लेट जस्ट बिगिन। आई एम गिविंग यू 20 सेकेंड्स मोर, जो जो भी लोग टाइप कर रहे हैं फटाफट से टाइप कर लीजिए, एंड लेट जस्ट फोकस ऑन द स्क्रीन नाउ। सो एवरी वन शुड स्टॉप टाइपिंग नाउ। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो लवर बेस की बात करेंगे अगर हम स्टूडेंट्स, लवर बेस क्या होगा? दैट इज अ लवर ऑफ एनिमल्स। अगर आप एनिमल्स की बात करें, फिलो, अगर कोई भी कहीं पे भी अगर आप फिलो वर्ड की बात करते हैं, फिलो मीन्स लवर। ठीक है, हेयर जोएक इज रिलेटेड टू जू, विच मीन्स थिंग्स आर रिलेटेड टू एनिमल्स। ठीक है स्टूडेंट, सत्यम, परफेक्ट आंसर। यू हैव गिवन इन सच अ नाइस वे द प्रेजेंटेशन विच यू हैव डन, नन ऑफ देम हैज डन हियर। वेरी गुड, वेरी गुड, फटाफट से आपने जल्दी से लिख दिया है, बट सभी लोग ने जल्दी जल्दी आंसर दिया, तो मे बी दे वर लाइक हरिडली टाइपिंग। सभी लोगों ने भी सही दिया एंड यू ऑल्सो डिड अ नाइस वे। चलिए लेट्स जस्ट बिगिन। सो एवरीबडी अंडरस्टैंडिंग वॉट वी हैव जस्ट डन, अ लवर ऑफ एनिमल्स, फिलोजोइक, शैल वी मूव फॉरवर्ड? ऑल राइट, लवर ऑफ आर्ट, आर्ट्स के लिए अगर हम बोले इट्स कॉल्ड फिलोटेक्निक, दैट्स कॉल्ड फिलोटेक्निक। फिलो अगेन इज अ लवर। सो द टेक्निक ऑफ लर्निंग आर्ट, द टेक्निक ऑफ लर्निंग आर्ट्स, बेसिकली यू कैन लर्न इट इन सच अ वे, that is called a lover of arts is called philotechnic। ठीक है, उस पे भी आएंगे, उस पे भी आएंगे, dogs lover पे भी। चलिए next, dog lover ही था अनु, wow, hats off, a lover of dogs, उसको क्या बोलेंगे हम? canophilus। so basically students this is a scientific word, इसको आप ऐसे ही learn करेंगे, that's a scientific word of for dogs, that is साइंटिफिक वर्ड इसका है कैनो प्लस फेमिलीरिया, कुछ ऐसे करके है इसका वर्ड ना, बिकॉज इट्स अ साइंटिफिक वर्ड जी। यहाँ पे डेली क्लास चलता है 2 बजे से 2:30 बजे तक, वी जस्ट हैव हाफ एन आवर टाइम ओनली। ठीक है, आधे घंटे का टाइम होता है, बट टाइम दैट टाइम, उतने टाइम के अंदर अंदर भी हम काफी कुछ कवर कर लेते हैं, काफी कुछ। कैनोफिलिस बिकॉज इसका साइंटिफिक नेम इससे रिलेटेड है, डॉग से। ठीक है, समझ आ रहा है सबको? यस नो कर दो। आर यू एंजॉइंग द सेशन? आर यू लाइकिंग द सेशन? क्विकली आई नीड योर कॉमेंट्स हियर, दैट्स द ओनली वे हाउ आई कैन रिलेट।
ओ शिवांगी, यू हियर फॉर द फर्स्ट टाइम। बाय द वे, वी रन क्लासेस रेगुलरली, हम 2 बजे से रोज क्लास करते हैं। और अगर इफ इन केस अगर आपने मिस भी कर दी है, प्लीज पुरानी देख लीजिए, बहुत बहुत हेल्पफुल होंगी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट वर्ड है इन फ्रंट ऑफ यू। लवर ऑफ गॉड इज कॉल्ड फिलोथीस्ट। चलिए, तो सभी को पता होगा आई बिलीव। यस, एम आई राइट और नॉट? चलिए, लवर ऑफ गॉड की बात करते हैं। जो हमने 2 वर्ड्स तो बहुत हमने शुरू से पढ़े ही हैं, वन इज थीस्ट एंड अदर वन इज अ थीस्ट। सो थीस्ट इज अ पर्सन हु बिलीव्स इन गॉड, है ना, फर्म बिलीवर, फर्म बिलीवर इन गॉड। एंड दिस इज अ पर्सन हु डजंट बिलीव, हु डजंट बिलीव। ठीक है, आई होप दिस इज क्लियर। ये दोनों वर्ड्स क्लियर है। सो थीस्ट मीन्स अगेन हु बिलीव, एंड फिलो मीन्स लवर। सो लवर, अ पर्सन हु लव्स गॉड, अ लवर ऑफ गॉड। ठीक है, उसको हम फिलोथीस्ट बोलेंगे। चलिए, लवर ऑफ लर्निंग। अगेन आई हैव अ वेरी ब्रिलियंट ट्रिक फॉर ऑल ऑफ यू टू मेक यू अंडरस्टैंड इन अ नाइसर वे। द वर्ड सेज इज फिलोमैथ। ठीक है, तो लर्न कब करते हैं आप? हम बोलते हैं ना, अरे यार मैथ्स में कुछ चीजें अगर नहीं लर्न हो रही, यानी टॉकिंग अबाउट फॉर्मूलाज, तो लर्न कर लो ना यार, व्हेन यू लर्न समथिंग। ठीक है, जनरली सबका थोड़ा हार्ड टाइट मैथ्स में ही होता है, जनरली, आई एम नॉट सेइंग सबका, जनरली। ठीक है, यस, फिलो टेक्निक इज अ लवर ऑफ आर्ट, सर्वेश, वेरी गुड। चलिए, तरुण, अभी हमारा क्लास माय डियर वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन में हो रहा है। परसों हमारी वोकैबुलरी थी और कल भी हमारी वोकैबुलरी में एंटोनिम होगा, तो अभी प्लीज यहीं फोकस करते हैं। ठीक है, चलिए, फिलोमैथ याद रहेगा, लवर ऑफ लर्निंग, लर्निंग को बोलेंगे फिलोमैथ व्हेन यू लर्न दिस पर्टिकुलर थिंग। कैनोफिलिस्ट, अ लवर ऑफ डॉग। चलिए, जितने भी स्टूडेंट्स हैं, वेरी गुड। इंग्लिश वीक है तो बेटा रोज के रोज देयर इसका क्लास अटेंड करो, दिस विल हेल्प यू अ लॉट, मैं यही बोल सकती हूँ। जी तरुण, फिलो मीन्स अ लवर, मैंने सबसे पहले ही बोल दिया था। तो लवर ऑफ विमेन इज कॉल्ड फिलोगनिस्ट, फिलोगनिस्ट याद रहेगा कि नहीं? यस और नो? यस नो तो बताओ, हाउ विल आई अंडरस्टैंड? फिलो मैथ इज अ लवर ऑफ लर्निंग, यस, नो? नो, ऑप्शन के साथ रखेंगे तो आपके पास आपका टाइम ज्यादा यूज होगा। आप पहले 4 ऑप्शंस पढ़ेंगे यहाँ पे, फिर आप उसके अंदर कम से कम आप एक एक वर्ड पे 5 मिनट तो कहीं नहीं गए, और ऐसे वे से आपका टाइम वेस्ट नहीं होता। अगर इफ यू वांट ये वाला 5 मिनट वाला सिस्टम, हमारे पास टाइम कम होता, आई विल ब्रिंग इन 4 ऑप्शंस वाला भी, कोई दिक्कत नहीं है। आई विल ब्रिंग इन 4 ऑप्शंस वाला, नो प्रॉब्लम टू मी, आई वांट द बेस्ट टू हैपन। ठीक है, यस, वेरी गुड तारुण। सो दिस इज द सेम ट्रिक आई ऑल्सो यूज, विच जस्ट नाउ तारुण हैज सेड इट। सो डॉक्टर्स ऑफ विमेन इज वॉट इज कॉल्ड गायने, गायने होता है, उसको हम गायने ही बोलते हैं, फिर गायनेकोलॉजिस्ट बोलते हैं। सो गायने में गायने, जी राइट, इसको आप गायने, इसको बाकी का इरेज भी कर दोगे तो गायने से गायने ये है। सो दिस इज गेनिस्ट एंड दिस इज गायने। ठीक है, चलिए, अगर आपको ऑप्शन के साथ करना है, कल से ऑप्शन के साथ ले आएंगे, नो प्रॉब्लम एट ऑल। दिस वॉज अ मच इजियर वे टू मेक यू ऑल अंडरस्टैंड, इसीलिए मैंने ये अपनाया, मैं कल से वो कर देंगे, नो नो वरीज। चलिए, ये क्लैरिटी हो गई गायने, अब समझ लीजिए इसको। नाउ द स्क्रीन इज मोर क्लियर आई बिलीव। एंड द लवर ऑफ प्रॉपर्टी एंड आर्ट, जिसको प्रॉपर्टी और आर्ट से बहुत ही ज्यादा प्रेम हो, बहुत ही ज्यादा प्यार हो। ठीक है, चलिए, क्या बोलेंगे उसको? ट्यूशन लगवा लो, फिलोम्यूज। ठीक है, अब किसी से अगर मैं पूछूं यहाँ पे, आई डोंट नो आप सभी को पता है या नहीं, आप सभी को पता है या नहीं, डू यू गाइज नो
द मीनिंग ऑफ म्यूज. आई एम जस्ट रीडिंग योर कॉमेंट साइड बाय साइड. बताइए. म्यूज का मतलब हिंदी में तो सरस्वती होता है, इंग्लिश में क्या होता है बता दें सभी लोग जो जिसको पता है. जल्दी, आई एम रीडिंग योर कॉमेंट्स. जल्दी, क्विकली कम अप. आई एम वेटिंग फॉर यू गाइज. चलिए, हिंदी में मैंने आपको सरस्वती बताया, इंग्लिश में आप इसको बोलते हैं इंस्पिरेशन एंड यू से इट एज encouragement, when you are encouraged by someone, ठीक है, when someone is your inspiration. So मैंने आपको, अब देखो आपको कितना फायदा हुआ अगर मैं आपको चार वर्ड यहाँ और लिख दू, लाइक स्टिम्यूलेशन, ठीक है, और इफ आई टेल यू एज स्टिमुलस. सो ये स्टिमुलस, स्टिम्युलेशन, दीज ऑल आर सिनोनिम्स हियर. सो आई हैव टोल्ड यू. अब इस पर्टिकुलर स्लाइड में हमने कितने वर्ड्स लर्न कर लिए, 1, 2, 3, 4 and 5. अ लवर ऑफ प्रॉपर्टी एंड एज फिलो म्यूज, जिसको प्रॉपर्टी और आर्ट से बहुत ज्यादा प्यार हो. इंस्पिरेशन, इनकरेजमेंट, स्टिमुलस एंड स्टिमुलेशन, दीज ऑल आर द मीनिंग्स ऑफ द स्पेसिफिक वर्ड कॉल्ड म्यूज. ठीक है, चलिए अब आते हैं नेक्स्ट, फियर एंड फोबिया पे. So you want me to start with fear and phobia or you want me to do a revision, a quick revision? Jaldi bata de, quickly. Jaldi fatafat likho, quick revision. Yahan likh dete. Quick revision or new words. So one or two likh do, jaldi se one or two likh do, itna bada bada mat likho usme yahan par. One or two likh do quickly. क्विकली क्विकली जल्दी हरी आप, आपको लिखना है, यू हैव टू पुट इन योर कॉमेंट्स पॉइंट नंबर वन, पॉइंट नंबर टू, रिविजन करना है. चलिए स्टार्ट, मतलब आगे बढ़े. चलिए, यस मैम, यस मैम, तो मैंने ऑप्शन ही नहीं दिया ना, मैंने ऑप्शन दिए वन और टू, क्विक रिविजन और न्यू वर्ड्स. चलिए, बहुत से स्टूडेंट्स हैं उनको जिज्ञासा होती है, क्यूरियोसिटी होती है, अरे मैम बस और करा दो आप, और नए वर्ड्स करा दो. बट कुछ स्टूडेंट्स ऐसे भी होते हैं कि नहीं मैम रिवाइज भी कराओ, जो पढ़ा है एटलीस्ट वो दिमाग में रहे. चलिए फटाफट क्विक रिविजन कर लेते हैं. मैं ज्यादा वर्ड्स नहीं लिखूंगी, थोड़े वर्ड्स लिखते हैं ताकि अच्छे से लर्न हो जाए और दिमाग में बैठ जाए. फिलोम्यूज, फिलोथीस्ट. सो 1, 2, 3. आई एम जस्ट राइटिंग द वर्ड्स देयर बाय पॉइंटिंग आउट 1, 2, 3. आप जल्दी से एक क्विक आंसर करके इसका बता दें. जोएक मतलब जो जू से रिलेटेड है, म्यूज मतलब प्रॉपर्टी एंड आर्ट से रिलेटेड है, थीस्ट मतलब, जल्दी जल्दी बताओ, तो मैं ही बता रही हूं. क्विकली कम ऑन. जल्दी बताएं, जल्दी. कैनोफिलिस्ट, कैनोफिलिस्ट. Come on, quickly. Phlogonist. Very good, very good. चलिए, क्या बढ़िया, क्या बढ़िया, ऊंदा, एकदम ऊंदा, जिसको बोलते हैं आपको चार ऑप्शंस देखने की भी जरूरत नहीं पड़ी, जिसमें से देख के कंफ्यूजन होता है, दिमाग में चीज इधर उधर घूमती है, एक ऑप्शन देखते हो यू आर एबल टू make them retain for a longer period of time. Am I right or not? When you guys see just one option with a one sentence, you are able to retain that word, if I'm not wrong. Jaldi bata dijiye, jaldi. I'm waiting. Chaliye, sabhi ne fatafat se sab answers likh diye hain apne. Sabhi answers likh diye hain. Satyam again has done a wonderful job by writing all of them in a concise and in an apt way. Chaliye, very good, very good. I'm fine, Gaurav, thank you. I hope aapne jab just abhi join kiya hai session, it's
गुड कर लिया, क्योंकि अभी हम बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक कर रहे हैं। आई होप आप अभी ज्वाइन कर लो इसको ताकि मिस मत हो। अब स्टूडेंट्स, अगर फेयर और फोबिया की बात हो, इसका मतलब होता है डर, व्हेन यू आर स्कैर्ड, व्हेन यू आर स्कैर्ड ऑफ समथिंग। ठीक है, जल्दी से क्विकली खत्म करते हैं इसको। चलिए, फेयर ऑफ फॉरनर्स। आप में से शायद ही कोई ऐसा हो जो फॉरनर से भी डरता हो, शायद। मैक्सिमम लोग नहीं डरते, बट हाँ, यस, अगर अभी आप बोले मैम कोरोना टाइम है तो यस वी आर स्कैर्ड ऑफ, तो ठीक है, आई अंडरस्टैंड दैट इज कॉल्ड ज़ेनोफोबिया। फियर ऑफ बीइंग अलोन, अकेले रहने से जिसको डर लगता है। मैंने क्या बताया था, ऑटोक्रेसी मतलब क्या समझाया था, जब पावर सारी वन हैंड में है। ठीक है, तो वन अलोन, जब भी आप सिंगल पर्सन की बात करेंगे आप ऑटो का यूज करेंगे, ऑटोफोबिया। सभी को हाय हेलो, बहुत बहुत बढ़िया, आप लोग आ गए। मैं बैंकिंग की भी क्लासेस ले लूं, ऑल राइट। ठीक है गौरव, आई एम ऑलरेडी टेकिंग अ बैंकिंग पेड बैच, मेरा ऑलरेडी चल रहा है। ठीक है, चलिए फटाफट से अपने कमेंट्स नीचे कमेंट बॉक्स में लिख देना, जो जो स्टूडेंट्स को चाहिए। चलिए, वेरी गुड, समझ आ रहा है ऑटोफोबिया। यू वॉन्ट मी टू रिपीट? वो क्या आप याद नहीं रहती, तभी तो मैं याद करवाने की ट्रिक्स के साथ तभी तो रिवीजन भी कराती हूँ, ताकि ये ना हो कि बच्चे कल को बोले मैम पढ़ाया और चल दिए और क्लास खत्म हुई, आप लोग भी चल दिए, कुछ दिमाग में ही नहीं रहा। सिर्फ एक ही तरीका है चीजें याद करने का, लर्न करो, ट्रिक के साथ लर्न करो और फिर उसको रिवाइज कर लो, तुरंत तुरंत रिवाइज कर लो। गाइज, यू विल नॉट फॉरगेट माय दिस थिंग इन योर एंटायर लाइफ। पेड बैच यही है अड्डा 247 पे। ठीक है, चलिए सबको क्लियर है। सो फेयर ऑफ होम सराउंडिंग्स, इसके लिए भी मैं आप ट्रिक बताऊंगी। सराउंडिंग्स किस चीज से रिलेटेड होती है, इकोसिस्टम यू कैन से। ठीक है, लेकिन यहाँ घर की सराउंडिंग्स की बात हो रही है, होम सराउंडिंग्स, सो दैट्स कॉल्ड इकोफोबिया। सो यू कैन रिलेट दिस वर्ड इको विद द इकोसिस्टम टू अंडरस्टैंड, विच इज कॉल्ड इकोफोबिया। गाइज, आई रियली वॉन्ट यू टू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब दिस पर्टिकुलर वीडियो। इसको प्लीज शेयर करो, एवरी वन शुड अंडरस्टैंड, एंड यू ऑल शुड टाइप इन योर प्रेस्टीजियस कॉमेंट इन द कॉमेंट सेक्शन। चलिए, फियर ऑफ डेड बॉडीज, इसका बहुत अच्छा तरीका बताती हूँ एक, नेक्रोफोबिया। सो नेक्रो को आप नेक से रिलेट कर लो। यहाँ पे मेन है स्टूडेंट्स, रिटेंशन पावर इज द फॉरमोस्ट एंड द अटमोस्ट थिंग विच इज रिक्वायर्ड इन इंग्लिश, द रिटेंशन पावर। डिफेंस बैच स्टार्ट हो रहा है माय डियर, कल मेरा पहला क्लास भी है डिफेंस पे, और सिर्फ Y251 एक यही कोड लगाना है आपको, आपको मिल जाएगा, जाके सर्च कीजिए, मिल जाएगा। ठीक है, सो नेक्रोफोबिया, जब किसी का नेक कट गया, गला कट गया, मतलब द पर्सन इज डेड, तो क्या होगा, फियर ऑफ डेड बॉडी, नेक्रोफोबिया, नेक से रिलेटेड, डेड मीन्स नेक। ठीक है, मनीष इज सेइंग फियर ऑफ पेड बैच, बहुत ज्यादा नहीं है स्टूडेंट्स माय डियर, 800 850 की बात है, फुल कंप्लीट बैच मिल रहा है, सिर्फ इंग्लिश नहीं, यू गेटिंग अ फुल बैच, बस कोड मत लगाना, मत भूलना, अदरवाइज यू विल नॉट गेट द डिस्काउंट। फियर ऑफ एनिमल्स, अगर एनिमल्स की बात करते हैं तो जू ना, एनिमल्स कहाँ होते हैं, जू में, जू फोबिया। स्टूडेंट्स टाइम बहुत कम है, वी हैव टू रश, जल्दी से कर लो फटाफट। आई ऑल्सो वॉन्ट कि मैं आपको सभी वर्ड्स करा दूं, अब यहाँ इकट्ठे हुए हैं तो चलो, दैट्स रियली गुड। Moving forward, fear of height. जब आप height से डरते हैं तो height मतलब arrow, air से related है ना, मतलब जब height को आप arrow से relate करेंगे, so that's called aerophobia. ठीक है, one word substitution चल रहा है। गौरव, आप please सारी classes ढंग से religiously follow करो, सबके answers आपको मिल जाएंगे। अब देखो, fear of pain. Pain क्या होता है, इसको आप अगली से भी कर सकते हो और एक और चीज कर सकते हो अगली से। अरे यार, मुझे तो डर है, मुझे दर्द हो रहा है, मुझे पेन हो रहा है, कहीं दूसरा पेन ना हो जाए, अब मतलब अभी एक पेन खत्म नहीं हो, दूसरा ना हो जाए, एग्लियो, अगला पेन ना हो जाए, एग्लियोफोबिया। ठीक है, क्लियर और नॉट? तो जितने भी स्टूडेंट्स को क्लास दोबारा चाहिए, जिसको भी टाइम ज्यादा चाहिए, वीडियो खत्म होने के बाद जो कमेंट सेक्शन आता है, अभी नहीं माय डियर, वीडियो खत्म होने के बाद कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दो,
इंक्रीज द टाइम और वी वॉन्ट मोर टाइम, जो भी आपको लिखना है आप कॉमेंट कर दो, अभी भी कर दो, चलो अभी भी लिख दो. फियर ऑफ पेन समझ आ रहा है, जिसको डर हो कि दर्द से उसको डर है, दर्द से डरना. तो एग्लियोफोबिया, अग्ली फोबिया, एग्लियो, इट्स एग्लियोफोबिया. सो आई होप गाइज दिस इज इंक्रीजिंग योर वोकैब, योर स्पोकन, योर रिटन, एंड ऑफ कोर्स फ्रॉम एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू, दैट्स द फॉरमोस्ट थिंग. चलो, सो फियर ऑफ ओपन स्पेसेस और क्राउड, आई अगेन हैव अ बेस्ट वे फॉर दिस, दैट इज कॉल्ड एगोराफोबिया. अब आप सभी को याद है, जो जो भी लोग गोवा गए हैं, वहां पे एक फोर्ट अगोड़ा करके है. दोज हू हैव बीन टू गोवा, देर इज अ फोर्ट कॉल्ड फोर्ट अगोड़ा. तो वहां पे क्या है, ओपन स्पेस भी है और क्राउड भी है. वहां ओपन स्पेस भी है और क्राउड भी है. गाइज ऑलरेडी सेशन बहुत ज्यादा इंक्रीज हो गया, इट्स टाइम टू गो. मुझे ऑलरेडी आई हैव टू टेक योर लीव नाउ. मैं सिर्फ ये करा रही हूँ कि आपका सेशन कंप्लीट हो जाए, आपका कहीं नुकसान मत हो, क्योंकि कर रहे हैं तो कंप्लीट ही करते हैं. एगोरा फोबिया, सो फोर्ट एगोरा से याद करना है, जहां ओपन स्पेस होता है एकदम और क्राउड भी होता है. चलिए, तो क्लास ज्वाइन करनी है तो Y251 है, पेड बैच ज्वाइन कर ले. माई नेम इज अमृत कौर. दो सेशंस, दो क्लासेस मेरी ऑलरेडी जो अभी रिसेंटली स्टार्ट हुई हैं, उन्हीं में एडमिशन लो, तभी ही फायदा है. एफ कैट एंड CDS, प्लीज अड्डा 247 पे जाएं एंड देखें. गौरव, माय नेम इज अमृत कौर, आई हैव ऑलरेडी मेंशन. स्लाइड्स को शुरू से दोबारा से रिपीट करके देख लेना, पता लग जाएगा क्या कहाँ एडमिशन लेना है, कैसे इस चीज को सर्च करना है. चलिए गाइस, तो दिस वाज द लास्ट स्लाइड व्हिच वी हैव कवर्ड, एंड टुडे आई एम श्योर वी हैव डन 30+ वर्ड्स टुडे इन द क्लास. 30+ वर्ड्स कंप्लीट करवा दिया मैंने यहाँ तक आपका सभी का, बिकॉज आई ऑल्सो वॉन्टेड, हमने स्टार्ट किया है तो खत्म करें. चलिए, होप यू गाइज एंजॉयड, यू लव द सेशन, एंड टुमोरो अगेन विल बी मीटिंग सेम टाइम. वी विल बी कमिंग अप विद वोकैबुलरी सेशन टुमोरो. आई होप यू विल एंजॉय दैट सेशन अगेन. सो इट वॉज प्लेजर टीचिंग यू ऑल, एंड होप यू ऑल रियली रियली एंजॉय द सेशन. डू कॉमेंट, डू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब. डू नॉट फॉरगेट टू लाइक. जितने स्टूडेंट्स अभी मौजूद हैं, सभी लोग एक एक बार जल्दी से लाइक तो दबा ही दें क्विकली, ठीक है? ऑलराइट देन, आई विल सी यू ऑल टुमोरो. टिल देन, थैंक यू सो मच फॉर बेयरिंग मी एंड हैविंग दैट पेशेंस टू लिसन मी फॉर दिस 40 मिनट्स. थैंक यू सो मच.